हेलो एवरीवन, दिस इज़ रीना एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रीना अनु ब्लॉग। तो स्वागत है आप सभी लोग का मेरे चैनल में। और आज जो वीडियो मैं बनाने जा रही हूँ वो रिक्वेस्टेड वीडियो है और किसी ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था, और वो भी हेयर वॉश के बाद टॉवल से हेयर ड्राई करने की वीडियो, वो भी रफली जो झाड़ के करते हैं। वैसे मैं अपने बालों को इतना रफ़ तरीके से ट्रीट नहीं करती हूँ, पर ये रिक्वेस्ट आया था इसलिए मैं इस वीडियो को बना रही हूँ। और आशा करूँगी कि आप लोग को अच्छा लगेगा और ढेर सारा प्यार आप लोग का मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी ना मेरे को लग रहा है 10 मिनट हो गया है मुझे रैप किए, फिर मैं इसको खोलती हूँ। एंड बालों को ऐसे झाड़ के नहीं सुखाना चाहिए, झाड़ना नहीं चाहिए, बहुत आराम से ऐसे करके सुखाना चाहिए, वरना ऐसे हेयर फॉल होते हैं। बाल गीले रहते हैं ना, तो वो टूटते हैं ऐसे झाड़ने से। तो आशा करूँगी ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। अगर जो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।